फाइटिंग गाइस 19 दो। डरना नहीं है, कौन सी दे सकते डर के हो? आगे जीत। अच्छा हमको सिखा रिया है। अब देख तू, अब देख तू। बैक अली अब तू गया बेटा, बैक अली अब एक तू गया, बंदा देख, तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। देख, क्योंकि मैं बहुत दिनों से तेरा मार दिया। बहुत दिनों से खेल बंद करने के चक्कर में था। हेलो, यहाँ पे है। मैंने यहाँ पे कहाँ पे? मार बोलो रोनिन भाई। भाई रोनी है मेरे। आने देना मेरे। बैक अली से एक आ रहा है, मैं उसको दोबारा मारेगा। लेकिन दूसरी पोजीशन। मर गया मैं। अबे साले Oh my god, bro. Oh hell no, man. What the Get your ass on, boy. नेट कर रहा है सामने। रोनी भाई डाई। छी राजा जी एक करे तरहल जरूरत। ओ भाई दूसरे को टांग देना। भाई प्लीज लीडर बोला हमारे पे चला ठीक है। ओए रन लगा रहा है, मर गया। आ गया देख लिया। अरे लेफ्ट में भी है। नीचे मारा कैसे नहीं? आई एम प्लांटिंग द बम। प्लांट करो, ए पे प्लांट और सर जाओ सरपंच भाई तुम जाओ। वे कैंप कर रहे हैं इधर से घूम के क्यों उधर तेरा माइक के तो ऊपर चल ले माइक के। सही है। नाइस। एमी भाई टॉप 5000 वाले बंदे हैं। फिर भी तो हक रहे भाई हमारा वाला। ऐसा भाग रिया आज बहुत ही मारेगा ना आदमी से। मैं तो कम मारूंगा ये जा। एमी भाई पैसा ही पैसा होगा। बता दिया भाई। Do it. Come on, kill me. I'm here. Come on, do it नहीं now. मारे मतलब नहीं वो डिफ्यूज भाई ठीक है भाई। अब मैंने क्या बॉम्ब किया? नहीं उठाना था। करना पड़ेगा आपको। वो तो मर ही जा रहा। बैक या से 2-3 बंदे आ रहे हैं, उनको देख लो बस। आप ही बॉक्स के अंदर वाला देखो, मैं बाहर वाला देखो। पेट्रोल पंप के ऊपर ही अभी भी। अरे जी ला तो यार बड़ी पुरानी सी लग रही है, जंग लग रही है मेरे हाथ में। चलाते चलाते हाथ दुख रहे हैं। ये हमारे वाला लीडर वाला क्या छी। पैसे मांगना, पैसा इंडस्ट्री के बारे में बॉम्ब ड्रॉप हुआ बैक एंड जल्दी आओ। हाय 5-0। एमी भाई मेरा वो ले लेना आप MVP। खत्म। बाय बाय टाटा गुड बाय गया। Goodbye.